फ्रेंड्स, मैं हूँ सिमरन। तो आज आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही झटपट वाली सब्ज़ी लाई हूँ, मेथी की सब्ज़ी, जो बहुत ही जल्दी बनती है। और जो मैं रेसिपी लाई हूँ वो मिनिमम 5 मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लेता है। तो फिर फ्रेंड्स, मेरा वीडियो देखने से पहले मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और बेल बटन को दबाना ना भूलिए। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो फ्रेंड्स। ये मैंने मेथी ले ली है, इसे क्लीन करके इसे ऐसे चॉप किया है, रफली चॉप किया है मैंने इसे। और ये मैंने स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। ये मैंने ऑयल ले लिया है 2 बड़े चम्मच। ये मैंने 1 कप स्मॉल 1 कप ऑनियन ले लिए है, प्याज ले लिए है। ये मैंने 3 हरी मिर्चियाँ ले ली है, जिसको मैंने ऐसे बीच से कट किया हुआ है। ये मैंने 1 स्पून जैसे लहसुन ले लिए है, जिसे मैंने ऐसे चॉप किया है। और ये मैंने जीरा ले लिया है आधा चम्मच जैसे। और ये मैंने पिंच ऑफ हल्दी ले ली है। और ये मैंने आलू को ऐसे पीसेस में काट दिए हैं। अभी हम बनाने की शुरुआत करते हैं। अभी हम इस कढ़ाई में पहले जो 2 बड़े चम्मच ऑयल ले लिए हैं वो हम डालेंगे और इसे गरम होने के लिए रखेंगे हाई फ्लेम पे। अभी हमारा तेल गरम हो गया है। अभी हम इसमें पहले जीरा डालेंगे, जो 1/2 टेबल स्पून लिया था। ये हमारा जीरा जब ऐसे आवाज़ करने लगे तो अभी इसके बाद हमें जो लहसुन हमने ले लिया है 1 बड़ा चम्मच, वो हमें डालना है। इसे हमें थोड़ा पिंकिश कलर करनी है, मतलब थोड़ा रेडिश और पिंकिश में कलर करना है। इसे हम थोड़ा चला लेंगे और मीडियम को हम ये फ्लेम को हम मीडियम में ही रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही इसे होने देना है जब तक इसका पिंक कलर नहीं होता है। ऐसे ही हमें तेल में इसे लहसुन को भूनना है। ये हमारा जो लहसुन है उसका कलर चेंज हो गया है, गोल्डन टाइप हो गया है, पिंक में थोड़ा बहुत। फिर इसमें हमने जो 1 कप जो प्याज काटे हुए थे वो डाल देना है। ये हमने प्याज डाल लिया है। इसे थोड़ा इसमें तेल में भून लेना है। इसी के बाद हमें जो हमने हरी मिर्च जो 3 लिए है, जो ऐसे हमने काटे हुए हैं, उसे भी इसमें डालना है। इसे थोड़ा सा हम स्टर कर लेंगे अच्छे से और इसे मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे। इसका थोड़ा कलर पिंक होने के मतलब थोड़ा बहुत कच्चापन निकलने के बाद इसमें हम जो आलू काटे थे वो डालेंगे। अभी इसमें हमने जो आलू जो है वो डालना है। ये हमने आलू इसमें डाल दिए हैं। अभी इसे थोड़ा सा स्टर कर लेंगे हम। स्टर करते ही हम इसमें जो पिंच ऑफ हमने जो हल्दी ली हुई थी वो डाल देंगे। ये हमने हल्दी डाल दी है, पिंच ऑफ लिया था, क्योंकि हमें सिर्फ आलू का कलर थोड़ा चेंज करने के लिए हमने इसमें पिंच ऑफ हल्दी डाली हुई है। इसे भी 2 सेकेंड्स के लिए ऐसे इसमें भून लेना है। ये हमारे आलू को हमने अच्छे से स्टर कर लिया है। इसमें अभी हम आधा चम्मच जैसा नमक डाल देंगे, क्योंकि नमक डालने से तो आपको पता ही है कुकिंग प्रोसेस बहुत ही जल्दी हो जाती है। तो इसे भी अच्छे से स्टर कर लेंगे हम। ये हमने स्टर कर लिया है अच्छे से। अभी हम इसको ऐसे ही ढक देंगे। ये हमने इसे ढक दिया है और 2 से 3 बूंद जैसे जो है पानी डालेंगे, बिकॉज़ पानी डालने से जो
आलू है वो जल्दी पक जाएगी। अभी हम इसका जो ढक्कन है वो ओपन कर लेंगे। हमने ढक्कन अभी कढ़ाई का ओपन कर लिया है। अभी हम इसे थोड़ा सा अच्छे से स्टर कर लेंगे। ये हमने स्टर कर लिया है। अभी हमारे आलू पके हैं कि नहीं है हमें कैसे मालूम पड़ेगा, तो हम पहले इस आलू को एक स्पून के मदद से इसे ऐसे तोड़ लेंगे। तो ये पका है लेकिन इतना ज़्यादा भी नहीं पका है, थोड़ा और इसे पकाना पड़ेगा। तो उससे पहले हमें जो मेथी है हमने जो काट के रखे हुए थे वो हमें इसमें डालना है। ये मेथी हमने डाल दिए हैं। अब इसे हम स्टर कर लेंगे। ये हमने मेथी को अच्छे से स्टर कर लिया है और ये फ्लेम को हमें थोड़ा 2 सेकेंड्स के लिए हाई पे ही रखना है। और इसमें जो हमने पहले भी नमक डाल चुके हैं तो इसमें और हाफ टेबल स्पून हम सॉल्ट डाल देंगे। अभी हम जो नमक डाला था उससे भी अच्छे से स्टर कर लेंगे। देखो मेथी जो है ना वो पानी छोड़ने लगती है, तो इसे हाई फ्लेम पर ही है ना पहले इसका पानी जो है वो थोड़ा अच्छे से सुखा लेना है हमें। अभी हम गैस के फ्लेम को ना लो पे ही रखेंगे, मतलब मीडियम पे रखेंगे, लो पे भी नहीं, मीडियम पे रख के इसे ऐसे ही पकने देना है। अगर आपके आलू जो कच्चे पक्के हैं तो आप चाहे तो इसे ढककर ऐसे रख सकते हो। इसमें और 1-2 बूंद ऐसे पानी डाल के इसे ऐसे ही 3 to 4 मिनट्स के लिए ऐसे ढक के रखना है, जो आलू जो है जो कच्चे पक्के हैं वो अच्छे से पक जाए। अभी हम ढक्कन को खोल लेंगे, ओपन कर लेंगे कढ़ाई का। अभी हमें हाई फ्लेम में रखकर इसका जो एक्स्ट्रा जो पानी है दिख रहा है उससे हमें सुखाना है, क्योंकि हमारा आलू जो है वो अभी पक गया है अच्छे से। तो हम इसका पानी सुखा लेते हैं। या अभी हमारी जो मेथी का जो पानी है वो अच्छे से सूख गया है, तो अभी इसे हमें मीडियम फ्लेम पर ही रखना है, मतलब लो पे भी रखोगे तो भी चलेगा। इसे हमें सिर्फ 1 सेकेंड के लिए कुछ रखना है गैस में। अभी हम गैस का बटन ऑफ कर देंगे और अभी इसे ये हमारी मेथी की सब्ज़ी जो है वो तैयार हो गई है। अभी इसे हम सर्विंग बाउल में सर्व कर लेंगे। ये हमारी जो मेथी की सब्ज़ी है वो अभी तैयार हो चुकी है। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड्स, तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और बेल बटन को दबाना ना भूलिए। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करना भी मत भूलना फ्रेंड्स। सो प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और बेल बटन को दबाना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स।